First part, a building used or intended to be used either ordinarily or occasionally as a church, temple, or mosque square is इसका a building used or intended to be used either ordinarily or occasionally as a church, temple, or mosque square is इसका करेक्ट आंसर है पब्लिक बिल्डिंग. तो ये यहाँ पे गलत है, प्रीमिस नहीं है, पब्लिक बिल्डिंग है. दूसरा पार्ट है द मेन पाइप यूज फॉर वर्टिकल डिस्चार्ज और द वेंटिलेटिंग पाइप इज. आंसर ए पार्ट है स्टैक. द डिवाइस फॉर थर्ड पार्ट ए डिवाइस फॉर रैपिडली डिस्चार्जिंग द कंटेनर वाटर एंड यूज इन कनेक्शन विथ सैनिटरी अप्लायंस इज. इसका करेक्ट आंसर है फ्लशिंग सिस्टर्न. फोर्थ पार्ट द डिस्टेंस बिटवीन द लोएस्ट पॉइंट ऑफ वाटर इनलेट और फीड पाइप टू एन अप्लायंस एंड द सिपिल ओवर लेवल इज. इसका करेक्ट आंसर है एयर गैप. फिर ये फुल फॉर्म है इसमें MSP मैन सॉइल पाइप, MVP मैन वेंटिलेटिंग पाइप, MWP मेन वेस्ट पाइप, MSWP मेन सॉइल वेस्ट पाइप. ये फर्स्ट यूनिट के ऑब्जेक्टिव्स है. इसी तरह जो सेकंड यूनिट है सेकंड यूनिट में fill in the blanks है. द डैश इज ए वर्क होल्डिंग डिवाइस. इसका बेंच वाइस है. दूसरा पार्ट है द पर्पज ऑफ ए पाइप हैंगर इज टू डैश और डैश ए पाइप और ए ग्रुप ऑफ पाइप्स. तो पाइप हैंगर का काम क्या होता है? तो पहला फिल इन द ब्लैंक्स में आएगा होल्ड, दूसरे में सपोर्ट. थर्ड पार्ट है मैसनरी डैश इज यूज टू चेक रेक्टेंगुलरिटी ऑफ एक्सटर्नल एंड इंटरनल कॉर्नर्स. तो इसका करेक्ट आंसर है मैसनस स्क्वायर. इसके बाद MCQs है सेकंड यूनिट की. विच ऑफ द फॉलोइंग इंस्ट्रूमेंट इंडिकेट्स वेदर ए सरफेस इज हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल. तो इसका करेक्ट आंसर है स्पिरिट लेवल. दूसरा पार्ट है द डिवाइस विच इज यूज टू होल्ड ए पाइप फॉर कैरिंग आउट असेंबली, डिसअसेंबली, थ्रेडिंग एंड कटिंग इज. The device which is used to hold a pipe for carrying out assembly, disassembly, threading and cutting is range. A part. Third part, a threading die is used to, इसका correct answer cut grooves of threads. फोर्थ पार्ट है मेजरिंग टेप इज यूज टू मेजर. तो इसका आंसर है ऑल ऑफ द लेंथ, ब्रेड्थ, हाइट. इसके बाद है मैच द फॉलोइंग टूल्स यूज फॉर मिक्सिंग कंक्रीट. तो इसका टूल्स यूज फॉर मिक्सिंग कंक्रीट. तो इसका स्पेड है. दूसरा पार्ट है टूल्स यूज इन प्लम्बिंग फॉर कटिंग एंड जॉइनिंग वर्क्स. इसका चीजल है. ए पार्ट. थर्ड है टूल टू कट ए पाइप एट साइट. तो इसका करेक्ट आंसर है पाइप कटर. डी पार्ट. फोर्थ है वाइस यूज टू होल्ड द असेंबली. तो इसका करेक्ट आंसर है सी पार्ट. वाइस मतलब चाहे पाइप वाइस हो, हैंड वाइस हो, ये सब हवाइस में आते हैं. इसके बाद है थर्ड यूनिट. पावर टूल्स आर क्लासिफाइड एज इधर डैश और पोर्टेबल. तो पावर टूल्स को हम दो में क्लासिफाई करते हैं, स्टेशनरी और पोर्टेबल में. दूसरा पार्ट है हैंड हेल्ड पावर टूल्स प्रोड्यूस लार्ज अमाउंट ऑफ नॉइज. जो हैंड हेल्ड जैसे ड्रिल है, ये पावर टूल्स क्या करते हैं? ये नॉइज प्रोड्यूस करते हैं. थर्ड पार्ट है पावर प्लम्बिंग ड्रिल इज आल्सो यूज्ड फॉर. तो इसका आंसर है डेमोलिशन. DMOLITION. फोर्थ है डेज शुड बी प्लेस ऑन द सा वाइल ऑपरेटिंग. इसका करेक्ट आंसर है गार्ड्स. मतलब ब्लेड के ऊपर हम एक वो मेटालिक पीस लगाते हैं जिसको हम गार्ड बोलते हैं. जो सर्कुलर सा होता है उसके ऊपर, मतलब ब्लेड के ऊपर एक मेटल पीस लगाते हैं, उसको हम गार्ड कहते हैं, जिससे इंजरी ना हो. फिफ्थ पार्ट है एयर कंप्रेसर कन्वर्ट्स पावर इनटू डैश एनर्जी. तो इसका करेक्ट आंसर है पोटेंशियल एनर्जी. तो एयर कंप्रेसर क्या करता है? ये पावर को पोटेंशियल एनर्जी में कन्वर्ट करता है. MCQ फर्स्ट पार्ट एन इम्पैक्ट रेंज इज आल्सो नोन. इसका करेक्ट आंसर है ऑल ऑफ दीज. इसको हम इम्पैक्ट गन भी कहते हैं, एयर रेंज भी कहते हैं, एयर गन भी कहते हैं. दूसरा पार्ट पावर टूल्स आर मोस्टली यूज्ड फॉर. इसका करेक्ट आंसर है ए पार्ट हैवी वर्क. थर्ड पार्ट है ए जिगसा विथ ए बिवेल फंक्शन ऑन द सोल प्लेट अलाउज कटिंग एंगल्स ऑफ अप टू. तो इसका करेक्ट आंसर है ए पार्ट 45 डिग्री. फोर्थ पार्ट है एन एयर कंप्रेसर इज ए डिवाइस दैट कन्वर्ट्स पावर इनटू. तो इसका करेक्ट आंसर है पोटेंशियल एनर्जी. फिफ्थ पार्ट है ड्रिल्स आर कॉमनली यूज्ड इन. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑल ऑफ दीज.
ड्रिल हम किस में करते इस यूज़ करते हैं, इसमें हम होल्स बनाते हैं, वुड वर्क में भी, मेटल वर्क में भी। फोर्थ यूनिट, पहली फिल इन द ब्लैंक्स। वाटर क्लोजेट, लेवेट और बीटेड शैल नॉट बी सेट क्लोजर लेस देन 15 इंचेस। दूसरा पार्ट, क्लोज्ड सिक्रेस एंड बोल्ट शैल बी मेड ऑफ, ये किसके बने होते हैं, ब्रास के बने होते हैं। थर्ड पार्ट, डैश शुड बी अकोम्प्लिश्ड बाय यूजिंग ए फाइल और ए चैम्फरिंग टूल, बेवेलिंग। फोर्थ पार्ट, द सप्लाई लाइन्स एंड फिटिंग्स आर for every plumbing fixture shall be installed so as to prevent backflow। तो ये भी आपको MCQ आ सकते हैं, ये जो फिल इन द ब्लैंक्स ये भी MCQ में आ सकता है। फिर है MCQ, ए गुड इंस्टॉलेशन सिस्टम, इसका करेक्ट आंसर है डी पार्ट, ऑल ऑफ द अबव। दूसरा पार्ट है, द लेंथ ऑफ ए बाटा वेरीज फ्रॉम 1.7 मीटर टू 1.85 मीटर, करेक्ट आंसर है। द फुल फॉर्म ऑफ CPVC इज क्लोरिनेटेड पोलीविनाइल क्लोराइड। गीजर इज यूज्ड फॉर हीटिंग द वाटर, फोर्थ पार्ट। इसके बाद नेक्स्ट यूनिट है। तो ये सारे क्वेश्चन मैंने आपको पढ़ाए हैं, लिखाए हैं, तो अगर किसी के पास नहीं है तो आप भी खुद फॉरवर्ड करेंगे अपने फ्रेंड्स को। पहला फिल इन द ब्लैंक्स है, रिडक्शन इन द थिकनेस ऑफ वॉल ऑफ ए मेटल पाइप कॉज्ड बाय इलेक्ट्रोलिसिस एंड एसिडिटी ऑफ वाटर इज कॉल्ड कोरोजन। तो ये एक मार्क्स का क्वेश्चन भी आ सकते हैं, 2 मार्क्स डिफाइन कोरोजन, आप ये भी लिख सकते हैं उसको एज ए डेफिनेशन, ये भी लिख सकते हैं। रिडक्शन इन द थिकनेस ऑफ वॉल ऑफ ए मेटल पाइप कॉज्ड बाय इलेक्ट्रोलिसिस एंड एसिडिटी ऑफ वाटर इज कॉल्ड कोरोजन। दूसरा पार्ट, ए कॉमन प्रॉब्लम इन वेस्ट सिस्टम इज, तो इसमें आएगा स्टॉपेज। थर्ड है, डैश रेजिस्टेंस कोरोजन, तो इसका आंसर है मैग्नीशियम। फोर्थ पार्ट है, ए कोरोडेड पाइप कैन बी रिप्लेस्ड विद डैश एंड डैश पाइप्स, तो इसका करेक्ट आंसर है गैल्वेनाइज्ड एंड कॉपर पाइप्स। MCQ क्या है, फर्स्ट पार्ट, वाटर लीकेज कैन हैपन डैश टाइम, एनी टाइम, इसका एनी आंसर है। सेकंड पार्ट है, पाइप कोरोजन इज डैश ऑफ वॉल ऑफ मेटल पाइप, तो इसको थिनिंग, पाइप कोरोजन इज थिनिंग ऑफ द वॉल ऑफ मेटल पाइप। थर्ड पार्ट है, मैग्नीशियम रॉड्स आर यूज्ड टू प्रोटेक्ट अगेंस्ट रस्ट, मैग्नीशियम रॉड्स आर यूज्ड टू प्रोटेक्ट अगेंस्ट रस्ट। फोर्थ पार्ट है, वाटर सप्लाई में फ्रीज एंड टेम्परेचर रीचेस बिलो डैश डिग्री, तो ये फ़ारेनहाइट में दिया गया है, तो इसका करेक्ट आंसर 32 डिग्री फ़ारेनहाइट। वाटर सप्लाई में फ्रीज एंड टेम्परेचर रीचेस बिलो 32 डिग्री, जीरो नहीं आएगा, जीरो तो सेल्सियस में आता है, तो इसका करेक्ट आंसर है 32। तो अब ये लास्ट यूनिट है इसमें, तो होप ये क्वेश्चन आपके पास होंगे और आपने ये सारे जो है प्रिपेयर किए होंगे। पहला फिल इन द ब्लैंक्स है, वाटर कलर्स आर मेड अप ऑफ डैश, विटेरियस चाइना, इसका करेक्ट आंसर है। सेकंड पार्ट है, द 3 प्लेसेस वेयर ए स्टॉप टैप में लीक आर, तो ये जो स्टॉप टैप है, नल है, ये कहाँ कहाँ पे लीक हो सकता है। तो पहला है तो 3 जगह, एक तो कंप्रेशन नट पहला, दूसरा ग्लैंड नट और तीसरा हेड गियर जॉइंट। थर्ड पार्ट है, वेट रिपेयर इज डन व्हेन प्रेशर इन द पाइप इज नॉर्मल, तो वेट रिपेयर हम कब करते हैं, जब प्रेशर पाइप में नॉर्मल होगा, तो इसका आंसर है नॉर्मल। फोर्थ पार्ट, बिबकॉक इज कॉमनली रेफर्ड एज टैप या फॉसेट भी बोल सकते हैं। फिफ्थ पार्ट, गेट वैल्यू इज यूज्ड टू कंट्रोलिंग द वाटर सप्लाई, ठीक है ना, गेट वैल्यू का काम क्या, वाटर सप्लाई कंट्रोल करना।